Hello everyone, this is Rajaviki again, and today I got a gift from Amazon India. I mean, not from Amazon India. Company name Autofy. You guys already know. अगर आपने मेरा ये वाला वीडियो देखा है तो उसमें जो LED की मैं बात किया हूँ जो Autofy कंपनी की है, उन्होंने एक LED हेडलाइट मुझे गिफ्ट किया है फॉर रिव्यूइंग. In this box, there is an Autofy 7-inch 4-LED headlight with dual DRL color for Royal Enfield white and black. I mean, वही जो मेरे पास था, जो मैंने फखरुद्दीन आयन कंपनी से लिया था, वही वाला हेडलाइट है. And the price is 3,899, approx to 4,000 rupees, including the GST. So, thank you Autofy for providing this. This is the box, and this box को ओपन किए तो ओके थैंक यू, होप यू लाइक अवर प्रोडक्ट एंड सर्विस. एन ऑनेस्ट फीडबैक विल हेल्प अस सर्व यू बेटर. स्कैन द QR कोड फॉर इंस्टॉलेशन वीडियो ऑफ आवर प्रोडक्ट. ग्रेट. ओके सो दिस इज द हेडलाइट. लेट मी जस्ट रिमूव इट. Okay, so what you will get in this, a headlight and also this. Ab ye sab kya hai, I will show you while I will be in the garage. Baki, okay, so this is the thing. Okay, you can see Autofy mark here. Let us just remove this. Okay. It is DOT SAE certified. Okay, it is a dual DRL as you can see, which is white and amber, 4 LED headlight, 7 inch in diameter, so you can fit with any bike with having the same headlight size. If your headlight size is 7 inch, if your bike's headlight size is 7 inch, so you can fit this headlight in it. And genuine product from Autofy. Wait a minute, here it is. A genuine Autofy headlight to be purchased only from CloudTel India or Autofy store sellers. Let me show you a screenshot of that. Whenever you are buying from Amazon, make sure the seller should be CloudTel India. Otherwise, the product you will get will be fake. So make sure whenever you are going to buy this product from Amazon, there should be a seller name CloudTel India or Autofy store seller. Okay, it has a well-built aluminium housing as you can see. So if you want the amber light, you have to put another switch. I will show in my video when I will be installing this. Okay, let me show you about this QR code. Open your mobile scanner and scan this. You will see a YouTube link. Go to website. Yeah, here is the Autofy channel where you can see all the videos of the Autofy, where you can, you know, here it is Autofy 7 UR color headlight, how to install them and other products of Autofy you can see. Okay, so chalo, let's install this Autofy. And I got this mobile holder from Biker's World. Don't worry, maine ise bahut tough condition mein bhi chalaya. I came all the way from Thane to Rasayani. ये नहीं गिरा. अरे बाप रे. It will be a tough job for me. Let us see. That's why I love my Royal Enfield. I will also mention the visibility of the old headlight as well as the new headlight. पहले मैं इसे एक दो दिन चलाऊंगा, उसके बाद फिर अपना रिव्यू दे के फिर अपलोड करूंगा. जो मराठी व्लॉग था वो मैं थोड़ा पोस्टपोन कर रहा हूँ शिवाजी महाराज जयंती के दिन, तो उस दिन मराठी व्लॉग करूँगा, तो आई थिंक इट विल वर्थ. स्टॉप दिस. ओके, तो फाइनली रीच एट शोएब्स गैरेज. नाउ शोएब्स गोइंग टू ऑलरेडी ओपन, एक्चुअली ही इज गोइंग टू ओपन माय
the old LED, then it's gonna fit my new LED. Here is my old LED headlight. I'm also going to remove these both one. Ye bhi kharab ho gaya hai. ओके तो जो ये वाला सॉकेट है मेरे में ऑलरेडी पहले से इंस्टॉल्ड है, और जो ये वाला पोर्शन आई थिंक ये न्यू वाले बाइक्स में यहाँ पे शोएब को दिख नहीं रहा है, तो मैं इसको नहीं लगा रहा हूँ. ऑलरेडी लगा हुआ है, आप अपने लोकल मैकेनिक को बता दीजिए, वो आपको ये बता देगा कहाँ पे लगता है. ओके तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे पहले चेक कर रहे हैं इसमें लगा के कि वेदर ये चल रहा है कि नहीं हेडलाइट. तो ये ऑन हो चुका स्विच. ओके तो ये रहा LED लाइट जो कि ऑन हो गया, वर्क कर रहा है हाई बीम लो बीम पे भी. चलो इट इज़ वर्किंग. ओके तो ये रहा ऑरेंज वाला लाइट, आप अच्छा देख सकते हो. Okay, so finally the installation has done. This is the high beam. This is orange and this white one. ये time लगता ही है आप जब करने जाओगे तो. This is off. और एक और changes मैंने किया है, जैसे कि indicator है, 4 indicator में मैंने कर दिया. Guys, I will be very frank to you. ऐसा है कि अब्बास मेरा फ्रेंड है, इसलिए मैं वो वाली हेडलाइट की तारीफ़ नहीं करूँगा, और ऑटो फाइन ने ये मुझे दिया है रिव्यू के लिए, इसलिए मैं इनकी तारीफ़ नहीं करूँगा. मैं वहीं पे शूट करने जा रहा हूँ जहाँ पे मैंने मेरा पुराना वाला एलईडी का शूट किया था, तो उससे कैसे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि ये वाला हेडलाइट कैसा है. ओके तो चलो लेट मी शो यू द लाइट. आई डोंट नो वेदर माई कैमरा विल डू द जस्टिस और नॉट. चलिए दिस इज़ द न्यूट्रल लाइट, दिस इज़ द पायलट लाइट एंड दिस इज द लाइट. सी आई एम नॉट गोइंग टू डू एनी काइंड ऑफ ब्राइटनेस इन दिस वीडियो, मैं एकदम फेयर रहने वाला हूँ. बट कंपेयर टू माई ओल्ड LED लाइट ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है. ये बीच में जो दो पोर्शन भी दिख रहे हैं ये भी काफ़ी अच्छा है. हाई बीम अगर मैं करूँ तो ओके, हाई बीम में भी बहुत अच्छे लाइट्स, 3-4 लाइट्स मुझे अच्छे से दिख रहे हैं. तो अगर मैं कभी अंधेरे इसमें जा रहा हूँ तो या आई कैन सी वेरी इजीली कंपेयर टू माय प्रीवियस वन. प्राइस है 3899. अगर ऑफ़र में भी मिला तो आपको और कम में भी मिल जाएगा. एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ये प्रोडक्ट ख़रीदने जा रहे हो अमेज़ॉन से, तो जो सेलर है, सेलर हमेशा याद रखिए क्लाउड टेल इंडिया ही होना चाहिए. अदरवाइज़ कोई दूसरा रहेगा तो आपको शायद फेक प्रोडक्ट भी मिल सकता है. तो ऑटोफाई का ये जो 7-inch हेडलाइट है और इसमें जो सेलर है वो क्लाउड टेल है, तो ये आप ज़रूर याद रखिएगा. डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जहाँ से आप ये प्रोडक्ट ख़रीद सकते हो. देयर इज़ अ स्विच फॉर दिस, आपको एक अलग से स्विच लगाना पड़ेगा फॉर दिस एम्बर लाइट. देन अगेन वाइट, ये टाइम लगता है लगाने में. एंड देन योर मेन हेडलाइट, अगेन एम्बर लाइट, देन मेन हेडलाइट एंड देन हाई बीम.